हेलो दोस्त, हेलो फ्रेंड्स। आज मैं बात करने जा रहा हूँ एक मुख्य मुद्दा पे, जो कि पेट के संबंधित सभी बीमारी का इलाज होता है, जिसमें गैस, एसिडिटी जो भी बनते हैं आपको शरीर में, वो सब का आज इलाज एक पत्ती द्वारा मैं करने जा रहा हूँ। और वो इलाज एकदम साधारण इलाज है। उसमें ना तो कोई खर्च है, ना कोई त्रुटि है, और नहीं तो आपको खोजने में कठिनाई होगी। वो बस जहाँ भी चाहिए वहाँ मिलेगा। उसका नाम है अमरूद का पत्ता। अमरूद के बारे में तो आप जानते ही होंगे। अमरूद के बारे में आप जानते होंगे, अच्छी तरह जानते होंगे। अभी हम फिलहाल इसलिए मैं आपको अमरूद का पेड़ के पास लेके जा रहा हूँ, और वहीं से मैं कोशिश करूँगा कि आपको ये सारी जानकारी दें। मुख्य देखिए, बात ये होता है कि सभी तो आपके पास जितने भी हैं जड़ी बूटी आपके पास रहते हैं, लेकिन उसको खाने के लिए, समझने के लिए जानकारी होना चाहिए। इसलिए हम आपको ये जानकारी देना चाह रहा हूँ। वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, तभी आप समझ पाइएगा कि मैं क्या बोलने जा रहा हूँ, क्या मैं आपको बताने जा रहा हूँ, क्या मैं आपके लिए करने जा रहा हूँ। ये देखिए, मेरा कंपनी का रूम है। इसलिए आप जो है वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा। मैं अच्छे वीडियो आपके पास पहुंचाता रहूंगा, और उम्मीद करता हूं कि दोस्त आपको ज़रूर अच्छा लगेगा। और मेरे वीडियो जो भी बनेगा वो मैं प्रयोग करूंगा, और फ़ायदा देख के उसके बाद मैं आपके पास ये चीज़ को लेके जाऊंगा। ये वीडियो जो है, खांसी बच्चे हो, बड़े हो, बूढ़े हो, महिला हो, सभी को एक ऐसा भी प्रयोग बताने जा रहा हूँ जो कि खांसी के लिए लाभकारी है। कफ निकलता हो, सूखा खांसी हो, गीला खांसी हो, सभी खांसी का उपचार मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ। और उससे ये भी होता है, खांसी भी सही होगा, और पेट की जो समस्या है, गैस, कब्ज, वो भी सही होगा। मैं बस थोड़ी देर में जो चीज़ के बारे में बताने जा रहा हूँ, उसके बाद मैं बस जाने ही वाला हूँ। इसलिए आप दोस्त इस वीडियो को एंडिंग नहीं, एंड तक देखिएगा, पूरा लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। तब आप समझ पाइएगा कि हाँ, मैं क्या दिखा रहा हूँ। तब आप समझ पाइएगा कि मैं क्या दिखा रहा हूँ। इसके लिए आप वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। लास्ट तक देखने से ही समझ में आएगा। दवाई नहीं, मेन है उसको खाने की विधि क्या होता है, कैसे उसको खाया जाता है, उसकी विधि। देखिए, इधर जंगल भी है, घने घने जंगल में कंपनी है। खाने की मुख्य विधि को जानना चाहिए, तभी आप प्रयोग कर पाइएगा। और दोस्त, इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। मेन मकसद मेरा ये नहीं है, मेरा मकसद यूट्यूबर बनना नहीं, मेरा मकसद है समाज सेवा। पैसा खर्च करते हैं, अंग्रेज़ी दवाइयाँ खाते हैं, नुकसान शरीर में होता है।
और ये पत्ते से इलाज करने से, जड़ी बूटी से कोई नुकसान नहीं है। इसके लिए आप इस वीडियो को अंत तक देखें, तभी आपको समझ में आएगा क्या इससे खाने की विधि और क्या फ़ायदा होगा। अब मैं दोस्त आ गया हूँ जो मैं बताने जा रहा हूँ उसके बारे में। इसको देखिए, मैं अभी आ गया हूँ, मैं बता रहा हूँ। ये देखिए, ये अमरूद का पेड़ है। इसको क्या बोलते हैं? अमरूद का पेड़। देख रहे हैं ना, यही है अमरूद का पेड़। इसी से आपको सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। कफ का, खांसी का जितने भी समस्या हैं ये आपको सॉल्व होंगे। ये देखिए, ये छोटी छोटी जो पत्तियां हैं, ये कोमल पत्तियां, ऊपर का जो टूसा बोलते हैं उसको लेके आपको ज़्यादा नहीं, 4-5 टूसा जो है, देखिए 4-5 पत्तियां को खाना है। देखिए, ये मैं तोड़ रहा हूँ ना, मैं तोड़ रहा हूँ, मैं भी खाऊंगा। देखिए, यह 4-5 पत्तियां को, 4-5 पत्तियां देखिए है ना, इसको मैं अब देखिए मैं खा रहा हूँ, खाया ना। चार 5 पत्तियां खा के पूरा ये कस्सो लगता है। कस्सो लगने से ये पत्तियां को खाइए और उसमें आपको जो है जितने भी खांसी प्रॉब्लम है, कब्ज है, कफ है, सारी समस्या को दूर होगा। आप इसको सही तरह से देख लीजिए। यही पत्तियां हैं, इसको क्या बोलते हैं? अमरूद। अमरूद अभी फला नहीं है, लेकिन पत्तियों के बारे में समझिए। देखिए, इससे मैं खाया हूँ। इसके लिए देखिए टूटा हुआ, ऊपर का टूसा खाना है। टूसा खाने से आपको पूरा कफ सही हो जाएगा। कफ प्रॉब्लम, कब्ज प्रॉब्लम, सारी प्रॉब्लम दूर होगा। देखिए, ये है आपकी अमरूद की पत्तियाँ। अनेक जगह अनेक भाषाओं में इसका चेंज होता है नाम। इसके लिए आप जो है ना, इसको कुछ पत्ते को समझ जाइए, उसके बाद इसको प्रयोग कीजिएगा। बहुत अच्छा, बहुत गुणकारी दवाई है और ये बहुत प्रयोग करने के बाद मैं बताता हूँ। और मेरा दोस्त, सबसे बड़ी बात है ना, मुझे समाज सेवा, समाज को कुछ ऐसे जानकारियाँ देना है जिसमें कि लोग को अच्छा लगे और मेरे चैनल को, मेरे वक्तव्य को सुने और समझे। इसके लिए मैं चाहता हूँ कि इसको अब मैं फिर से एक बार खाने की इसको विधि बता देता हूँ। देखिए, इसकी कोमल कोमल 5-6 पत्तियाँ लेना है। कितनी? 5-6 पत्तियाँ लेना है। 5-6 पत्तियाँ लेके आपको सुबह सुबह चबा चबा के खाना है। क्या करना है? चबा चबा खाना। और इसको देखिए, खाने के बाद दोस्त पानी नहीं पीना है। खाने के बाद पानी नहीं पीना। कैसा भी खांसी होगा, कफ होगा, बलगम होगा, वो सारे दूर हो जाएंगे। कितने दिन में? 5 से 7 दिन में ये खाइए, आपको दूर हो जाएगा। अमरूद भी खाते हैं ना, अमरूद से तो बहुत सारा फ़ायदा है, लेकिन ये पत्तियां से बहुत अनेक फ़ायदा होती है, अनेक फ़ायदा है। इसलिए आप इस पत्ते को खाइए और आपका खांसी, भूख लगना, कब्ज की शिकायत, सारे समस्याओं का समाधान इसमें होगा। बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत अच्छा चीज़ मैं बता रहा हूँ। इसलिए इस वीडियो को अंत तक देखिए। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मेरा नाम रंजन कुमार दीवाना, समाज सेवा। मैं चाहता हूँ कि कुछ ऐसा बताऊँ जिससे कि मेरे दोस्त को, मेरे गांव, समाज को, देश को समाज सेवा हो। इसलिए मैं अपने समाज में तत्पर हूँ और मैं डेली एक नया वीडियो लेके आता हूँ, मैं आपको बताता हूँ। और ये समझ जाइए, ये पूरा अमरूद का बागान, पूरा क्या है? अमरूद का बागान। इसका टहनी भी देख लीजिए, आप समझ जाइएगा। टहनी भी समझिए और इसका पत्ती भी देखिए। मैं खाया हूँ, मैं खा के ही बात कर रहा हूँ आपसे। इसके लिए आप भी खाइए। और खांसी
और कब्ज़ की शिकायत को दूर कीजिए। और मैं फेक वीडियो नहीं बनाता, मेरा मकसद ये नहीं यूट्यूबर बनना और किसी को गलत शिकायत, गलत सजेशन देना, गलत सलाह देना। इसलिए मैं आपको चाहता हूं कि आप भी इस वीडियो को अंत तक देखें और मेरे फ़ायदा अमरूद के पत्तों के बारे में जानें। इसके लिए आप इसका प्रयोग करें खांसी और कब्ज़ के लिए। कैसा भी खांसी होगा दूर होगा, कैसा भी कब्ज़ होगा दूर होगा। इस पत्तियां को खाएं, 4-5 पत्तियां को, और पानी ना पिएं और 1 घंटा बाद खाना खाएं। आपको 110% फ़ायदा मिलेगा। इसके बाद मैं अपने बात को समाप्त करता हूं। जय हिंद, जय भारत, हेलो।